इन्हें मैग्नेटिक फील्ड फील होती है और पता चलता है कि नॉर्थ कहाँ है। अब सोचो, कबूतर आपको ताना मारते हुए बोले, अरे चचा रास्ता भुला गए का। सूरज और कंपास का कनेक्शन। दिन के समय ये चिड़िया सूरज को कंपास की तरह यूज करती हैं। सोचो, ये छोटी छोटी चिड़िया ऐसी कैलकुलेशंस करती हैं जो हमारे मैथ के टीचर को भी कंफ्यूज कर दे। सूरज के पोजीशन और उसकी मूवमेंट से ये अपना रास्ता निकाल लेती हैं। और हम सिर पर हाथ रखकर सोचते हैं, यार ये ईस्ट है या वेस्ट।